प्रिय मित्रों, आज आपके लिए एक नया वीडियो, वो भी महत्वपूर्ण जानकारी के लिए कि बहुत सी चीज़ों की खोज हमारे देश में विदेश में हुआ है, लेकिन कौन उसको खोजा है इसकी जानकारी बहुत कम रहती है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि पहला परमाणु बम किसने बनाया था। परमाणु बम जो कि बहुत खतरनाक है सबके लिए, रॉबर्ट ओपनहाइमर। रॉबर्ट ओपनहाइमर। रेल डीजल इंजन 1 किलोमीटर चलने में लगभग कितना लीटर डीजल खाता है? तो औसतन 15 से 20 लीटर। कृष्ण छिद्र ब्लैक होल का सिद्धांत किसने दिया था? एस चंद्रशेखर ने दिया। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? सर जेम्स चैडविक ने। जबकि प्रोटॉन का रदरफोर्ड और इलेक्ट्रॉन का सर जे थॉमसन ने। इसके बाद है न्यूट्रॉन दूरबीन की खोज किसने की? गैलीलियो ने की थी। रडार की खोज किसने किया था? टेलर और यंग ने किया था। डायनामाइट की खोज किसने किया था? अल्फ्रेड नोबल। उन्हीं के नाम पे नोबल पुरस्कार रखा गया है। तड़ित चालक की खोज किसने किया था? बेंजामिन फ्रैंकलिन। बेंजामिन फ्रैंकलिन। हवाई जहाज की खोज किसने किया था? तो थे राइट ब्रदर्स। एक्सरे जो कि बहुत महत्वपूर्ण है आज के जीवन में, चिकित्सा विज्ञान में, उसकी खोज किसने किया था? रॉन्टजन ने। रॉन्टजन। तैरने का नियम किसने दिया था? आर्किमिडीज ने, जो फादर ऑफ मैथमेटिक्स भी हैं। टेलीस्कोप की खोज किसने किया था? गैलीलियो ने। गैस इंजन की खोज किसने किया था? डायमलर ने। और रॉकेट प्रक्षेपास्त्र जो होता है, प्रक्षेपण होता है मिसाइल का, उसकी खोज किसने किया था? तो उनकी खोज किए थे वर्न वान ब्रान ने। वर्न वान ब्रान ने। मित्रों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, बहुत सी परीक्षाओं में ये पूछे जाते हैं।